बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अक्सर माएँ ये सवाल पूछती हैं कि बच्चे को दूध पिलाने के बाद डिकार दिलवाना क्यों ज़रूरी है और डिकार बच्चों को कैसे दिलवाएं, और ये भी पूछती हैं कि किस उम्र तक, कितनी उम्र तक बच्चे को डिकार दिलवाना चाहिए। तो छोटे बच्चे जब दूध पीते हैं, चाहे वो माँ का दूध पी रहे हों या डिब्बे का दूध, तो दूध पीने के दौरान वो हवा भी अपने अंदर लेके जाते हैं। जब ये हवा मैदे में जाती है तो मैदे को फुला देती है। इसके लिए डकार दिलवाना ज़रूरी होता है। अगर आप बच्चे को डकार नहीं दिलवाएंगे और बच्चा मैदे में हवा लेके जा रहा है, तो जो हवा मैदे में जमा हो जाएगी, इससे बच्चा मज़ीद दूध नहीं पी पाएगा, हालांकि इसको अभी भूख होगी। दूसरा ये कि ऐसे बच्चे में ज़्यादा चांसेस होते हैं कि बच्चा दूध पीने के बाद वो फ़ौरन उल्टी कर दे, क्योंकि इसका मैदा ज़रूरत से ज़्यादा फूला हुआ होता है। तीसरा ये कि ऐसे बच्चों को पेट दर्द और गैस के मसाइल ज़्यादा होते हैं। इन तमाम का हल ये है कि इन बच्चों को जब दूध पिलाएं तो इसके बाद एक डिकार दिलवाएं। डिकार दिलवाना बहुत ज़रूरी है। अब डिकार दिलवाना किस उम्र तक ज़रूरी है? तो डिकार दिलवाना अमूमन 4 से 5 माह तक ज़रूरी होता है। इसके बाद बच्चा सीख जाता है कि कैसे इसने बगैर हवा को अंदर लिए दूध पीना है। डिकार दिलवाना कैसे है? तो इसके लिए दी गई तस्वीर जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप इसके मुताबिक बच्चे की दूध पीने के बाद पोजीशन बनाएं और इसको डिकार दिलवाएं। बच्चे की कमर पर हाथ फेरें, इसके पेट पर हाथ फेरें और इन पोजीशन में बच्चे को रखेंगे तो खुद गैस मैदे से निकल के मुंह के रास्ते बाहर चले जाएगी। उम्मीद करता हूं कि ये मेरी बताई गई बनाई गई वीडियो आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।